अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं सर्दी और खांसी के इलाज के लिए एक स्पेशल काढ़ा। अभी सर्दियों का सीज़न चल रहा है। सर्दी, खांसी और बुखार की तकलीफ़ें बहुत ही कॉमन है, तो घर में से ही जो भी चीज़ें मिल जाती है उससे बहुत ही आसानी से ये काढ़ा बन जाता है। इस काढ़े को छोटे बच्चों से लेकर बड़ों तक हर कोई पी सकता है। इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।